ડાયમંડ અને ટેક્સટાઇલ નગરી સુરતમાં દિવાળીના તહેવારો દરમિયાન બજારોમાં ગ્રાહકોની ભીડ જોવા મળી હતી અને ખરીદીનો માહોલ જોવા મળ્યો હતો ત્યારે આજે લાભ પાચમના શુભ દિવસે કાપડ માર્કેટ સહિત તમામ વેપાર ધંધાની વિધિવત રીતે શરૂઆત કરવામાં આવી છે વેપારીઓએ ભગવાનની પૂજા કરીને આ વર્ષમાં ટેક્સટાઇલ ઉદ્યોગમાં સારી તેજી જોવા મળશે તેવી આશા વ્યક્ત કરી છે લાભ પાચમનો દિવસ માનવ દ્વારા ઉજવાતી દિવાળીનો પૂર્ણકાળ ગણાય છે અને આ દિવસથી દેવોની દિવાળીની શરૂઆત થાય છે ધાર્મિક દ્રષ્ટિએ આ દિવસનું ઘણું મહત્વ રહેલું છે लाभ शुभ हमें आशा रहती है की जैसी दीपावली की पूजा होती है सभी अपने अपने प्रतिष्ठान बंद करके अपने कोई वदन चले जाते हैं कहीं घूमने चले जाते हैं कहीं सूरत में रहते है लेकिन ठीक लाभ पंचम के दिन ये परंपरा चली आ रही है हमारे सूरत की कि ठीक छह दिन के बाद में लाभाचम जैसे ही आएगा उसी दिन मार्केट खुलता है तो आज का जो लाभाचम है उसको हम अच्छे मुहूर्त के हिसाब से पूजा अर्चना करते हैं और ऊपर वाले से लक्ष्मी वहां से गणेश जी से प्रार्थना करते हैं कि हमारा यह साल सुखद जाए और बहुत अच्छा जाए जिस तरह हम दीपावली की पूजा करते हैं उसी तरह यह लाभ पंचम का पूजन है इससे हम सर्वोपरि मानते अपने हिंदू शास्त्र में सना, हिंदू सनातन में और अभी अगर आपको मैं बात करनी चाहूँ तो ये दीपावली थी हमारे पच्चीस सालों की तुलना में ये दीपावली पच्चीस से तीस कमजोर थी तो विशेष हम ये प्रार्थना करते हैं कि अब आने वाला साल है वो सूरज कपड़ा व्यापारियों के लिए बहुत अच्छा जाए जिसकी शुरुआत हम आज पूजा करके शुरू कर दी है और तो धीरे धीरे व्यापारी आएंगे वैसे मार्केट खुलता जाएगा कुल मिला आज से जो मार्केट खुलने की है शुरुआत हो चुकी है वो लाभ के दिन